हेलो दोस्तों, नमस्कार। स्वागत है आपका आज की हमारी इस कहानी में। चलिए शुरू करते हैं। एक जंगल में 3 बैल रहते थे। तीनों आपस में अच्छे मित्र हुआ करते थे। वे घास चरने के लिए जंगल में ही जाया करते थे। उसी जंगल में एक खूंखार शेर भी रहा करता था। शेर कई दिनों से 3 बैलों पर नज़र भी रखता था। तीनों को मारकर खा जाना चाहता था। उसने कई बार बैलों पर हमला भी किया, लेकिन बैलों की आपसी मित्रता के कारण वे सभी सफल हो पाते थे। जब शेर उन पर हमला करता, वे तीनों बैल त्रिकोण बनाकर उन पर नकुले सींगों से हमला कर देते थे, जिससे वे सुरक्षित रह पाते थे। तीनों बैल साथ मिलकर कई बार शेर को भगा भी चुके थे, लेकिन शेर कैसे भी करके उन तीनों बैलों को खाना बनाना चाहता था। शेर यह समझ गया था कि जब तक ये तीनों साथ रहेंगे, इन्हें मारा नहीं जा सकता। इसलिए उसने एक दिन इन तीनों को अलग अलग करने की तरकीब सूझी। शेर ने बैलों को अलग करने के लिए जंगल में एक अफवाह उड़ा दी। अफवाह यह थी कि इन तीनों बैलों में से एक बैल अपने साथियों को धोखा दे रहा है। बस फिर क्या हुआ, बैलों के बीच इस बात को लेकर शक बैठ गया। आखिर वे कौन है जो हमें धोखा दे रहा है। एक दिन इसी बात को लेकर तीनों बैलों में झगड़ा हो गया। शेर ने सोचा था वे हो गया। अब तीनों बैल अलग अलग रहने लगे। उनकी दोस्ती टूट चुकी थी। अब वे अलग अलग होकर जंगल में घास चरने जाने लगे। बस शेर को इसी मौके का तो इंतजार था। शेर ने एक दिन उन तीनों बैलों में से एक बैल पर हमला बोल दिया। अकेला पड़ जाने की वजह से वह बैल शेर का मुकाबला नहीं कर पाया और शेर ने उसे मार डाला। कुछ दिनों के बाद उसने दूसरे बैल पर भी हमला कर दिया, उसे भी मारकर खा गया। अब सिर्फ एक बैल बचा। वह समझ गया था कि शेर अब उसको भी मार डालेगा। उसके पास भी बचने का कोई भी उम्मीद नहीं थी। वह अकेला शेर का मुकाबला नहीं कर सकता था। एक दिन जब वह जंगल में घास खा रहा था, तो उसी समय शेर ने अपना शिकार बना लिया। शेर की चाल पूरी तरह कामयाब हुई। उसने तीनों बैलों की दोस्ती तोड़कर उन्हें शिकार बना लिया। दोस्तों, इस कहानी की यही सीख है कि एकता में बड़ी ताकत होती है। हमेशा आपस में मिलकर रहना चाहिए, दूसरों की बातों में नहीं आना चाहिए। आशा करता हूँ दोस्तों आपको यह कहानी अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। मिलते हैं ऐसी ही अगली वीडियो में। तब तक के लिए मुझे दे इजाज़त। धन्यवाद।